तो ये मेल शिकरा है, चूज़ जवाना। तो ये अब हम इसे रिलीज़ करेंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं, तो ये मैंने अभी अभी ट्रैप किया। ये रही बाल छतरी दिखाओ, इसमें बटेर है, तो इसके साथ मैंने अभी ट्रैप किया है। तो अब हम इसे दोबारा विल्ड में मतलब कि रिलीज़ करेंगे, क्योंकि ये हमारे किसी काम का नहीं है। तो इसी तरीके से इनकी नस्ल को बचाओ, इसको दोबारा जंगल में रिलीज़ करें। अगर बादशाह हो या शिकरा हो, इसके साथ शिकार खेलो ज़रूर, लेकिन आखिर पर जब उनका सीज़न का एंड हो जाए तो उसको वापस विल्ड में रिलीज़ करना चाहिए लाजमी, ठीक है ना। तो ये अब आपके सामने मैं इसे रिलीज़ करने लगा हूँ, तो इसको दिखाओ। ये देखें कि आप बहुत ही तेज़, इसको मैंने रिलीज़ कर दिया। तो इसी तरीके से इसकी हंटिंग की वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।